नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कनास फार्मिंग यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं हूँ माँ JMD गोट फार्म पे और ये हमारा सेकंड वीडियो है और हमारे साथ है महेंद्र बागड़ी जी। जी। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि थोड़ा सा आप जानकारी दें, जो नए फार्मर आते हैं है ना, उनको राजस्थान में अगर वो आए तो उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी यानी ठगाई नहीं होए। तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उनको, ताकि जो उनको जानवर भी अच्छे मिले और स्वस्थ मिले। और डीलिंग का भी बताइए कि किस तरह का वो डील करे सामने वाले से। डील तो ऐसे है कि जैसे अगर जो भी कस्टमर आता है बाहर से और उसको 20 बकरी लेनी है, जैसे भी जितनी भी बकरी उसकी डिमांड रहती है, तो उसके आधार पे हर जो फार्म वाला है वो एडवांस या टोकन तो लेगा ही लेगा। जी। ठीक है ना। तो वो टोकन जैसे ज़्यादा से ज़्यादा 1000 रुपये पर बकरी के हिसाब से डाले। जैसे 20 बकरी ले रहे हैं तो 20,000 रुपये डाल दे। ठीक है ना। और लेकिन उसको बात सबसे पहले ये करनी चाहिए कि बकरी चाहिए मुझे अच्छी, 2 दांत 4 दांत 6 दांत तक की बकरी चाहिए, 6 से ऊपर बकरी नहीं चाहिए। और क्वालिटी मुझे अच्छी चाहिए। तो क्वालिटी जैसे लेने वाला बंदा है वो अपने आप बता देगा। तो और जो देने वाला है वो उस क्वालिटी के हिसाब से ही पे बताएगा उससे कि भाई इतने रुपये केजी मिलेगी ये। जैसे अभी देने को तो बहुत जने 200 रुपये केजी भी दे रहे हैं बकरी, 220 में भी दे रहे हैं। ठीक है ना। तो वो क्वालिटी पे डिपेंड करता है, तो उससे कैसी क्वालिटी लेनी है। अच्छा, आपका कहना है कि सस्ते के चक्कर में मत ना पड़े, पड़े, है ना। बस क्वालिटी पे डिपेंड है। हाँ, क्या अभी सस्ते में क्या रहता है, मिक्स ब्रीड दे देते हैं। सस्ते में ये देखो, अभी आपको कोई भी है 200 रुपये केजी का 180 90 रुपये केजी में भी ये ब्रीड दे देगा, इस टाइप के। इस टाइप की ब्रीड। अच्छा, अपने पास थोड़ा आप क्वालिटी बताइए कि कौन सी कितने रुपए केजी है और इस टाइप की बकरियां क्या क्या केजी में होना चाहिए। अभी ये देखो, ये बकरी ये देखो जो आप। बड़ी वाली दिख रही। हाँ, ये बड़ी जा रही है। इस- ये है, ये क्या रुपए केजी में ये जाएगी। 20-25 केजी की। ये देखो, ये पट है। हाँ। अब इस क्वालिटी में और उस क्वालिटी में आप खुद देख लो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है आपको। इसकी क्या रेट रहेगा। इसका 260 रुपये केजी रहेगा। अच्छा। एक नंबर क्वालिटी की जो बकरी आती है ना ये। अच्छा। इसमें बच्चे वाली भी आ जाएगी साथ में। अभी ये और जिसे आप बता रहे हो तो ये देख लो, ये बकरी है। हाँ। अभी ये इसका बच्चा है। तो अभी इसके ईयर देख लो, जो ओरिजिनल ब्रीड होती है उसके ईयर से पता चल जाएगा आपको, इसके कलर से, ईयर से, कि भाई ये ओरिजिनल ब्रीड है। अब ये देखो, और जिसे आप वो बता रहे थे वो 200 रुपये केजी के हिसाब से जी, इस टाइप की मिल जाती है। इस टाइप की मिल जाती है। अच्छा, सस्ते के चक्कर में कभी नहीं पड़ना चाहिए। सस्ते के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। अगर उनको फार्म खोलना ही है और काम आगे चलाना है तो बढ़िया ब्रीड ले, 2 पैसे ज़्यादा ले। अगर 50 की जगह 40 बकरी लो। अच्छा। कई लोग तो क्या है कि सस्ते के चक्कर में, जैसे कम रेट में मिल रही है 200 में, तो अपन 50 बकरी खरीद लेते हैं। लेकिन मेरा मानना ये है कि 50 की जगह 30 बकरी लो, लेकिन अच्छी वाली बकरी लो। तो उससे क्या, ब्रीड भी अच्छी निकलेगी और आगे जो सेल करेंगे तो उनका जो है पेमेंट भी अच्छा मिलेगा। और एक इसको अभी हर कोई पसंद नहीं करता बकरी को। अच्छा, इसके बच्चे भी कैसे निकलेंगे। जो प्योर रहती है उसके तो प्राइस भी कोई भी देने को तैयार रह जाता है। प्योर की प्राइस कोई भी देने के लिए तैयार रह जाता है। मतलब हर किसी को पसंद आ जाती है वो चीज़, और ये चीज़ हर किसी को पसंद नहीं आती। अच्छा। और हमने भी फार्म पे इसलिए रख रखी है कि लोगों को सब बताना पड़ता है। अच्छा। वो बोलते हैं कि 200 रुपये वाली चाहिए हमें, तो फिर उनको बताते हैं कि ये है 200 वाली, ये है 250 वाली। अच्छा, मतलब दूसरे फार्म से घूम घूम के कस्टमर आते हैं काफ़ी जने आते हैं, तो बोलते हैं कि उधर 200 रुपये में मिल रही है, 210 में मिल रही है, 190 में मिल रही है। तो उनको बताना भी पड़ता है कि ये क्वालिटी है। लेकिन अपन ऐसी क्वालिटी रखते नहीं है। लेकिन अब क्या करें, जब काफ़ी सारे फार्म खुल गए तो वहाँ कम रेट में माल मिल रहा है उनको, तो उनको बताते हैं कि ये देखो, ये चीज़ इस रेट में मिल रही है। तो तब जाके कोई जो अगर अच्छा जानकार है कस्टमर, तो वो संतुष्ट होता है कि भाई इस चीज़ में और इस चीज़ में रात दिन का फ़र्क है। अच्छा, मन पे जैसे कि बहुत से जो फार्म है यहाँ से जानवर खरीदने के बाद जो अपने क्षेत्र में ले जाते हैं, है ना, उसके बाद उनका जानवर मरते हैं। जी। तो उसका कारण क्या है। उसका कारण ये सबसे, मैं स्पेशल इसके लिए भी आया हूँ कि मुझे कोई किसी का आंसर सही नहीं लगा, जी, है ना, इसके लिए आपसे पूछ रहा हूँ। सबसे ज़्यादा तो ये है कि अधिकतर लोग जो बकरीद के पर्पज़ से ये फार्म का काम कर रहे हैं, जी, ये आपको पता है। जी, और वो कम बजट के अंदर ज़्यादा बकरे लेना चाहते हैं। जी। ठीक है। अब कम बजट के अंदर ज़्यादा बकरों के लालच में अब कई फार्म वाले तो ये है कि उनको राय नहीं देते, बस पैसे कमाने के चक्कर में वो जैसी डिमांड करते हैं उनको माल दे देते हैं। जी। ठीक है। और अधिकतर फार्म वाले ये है कि उनका फेल होने का रीज़न ये है कि कुर्बानी का जो काम कर रहे हो, 1 साल के मतलब जैसे 2 महीने 3 महीने 4 महीने के बच्चे लेते हैं, 10 केजी 15 केजी 18 केजी 20 केजी ये बच्चे ले रहे हैं वो। तो इन बच्चों को क्या क्लाइमेट शूट नहीं करता, सबसे बड़ी बात तो ये है। और प्लस इनको PPR भी नहीं लगा के देते लोग, तो इन बच्चों के मतलब 70% बच्चे मरते हैं। अच्छा। जब स्टार्ट करने से पहले ही 70 बच्चे मर रहे हैं उसके, तो वो फार्म बंद करेगा ही करेगा।
और जिसको भी अगर कुर्बानी का काम करना है तो 30 kg अभाव बकरे ले 30 के? जी। अच्छा मिनिमम से मिनिमम 25 kg तो अभाव लेवे ही लेवे। अच्छा 25 से ऊपर के बच्चे ले, ताकि उनको क्लाइमेट भी शूट कर सकता है और रख भी सकता है अच्छी तरह से, खाना पीना भी अच्छी तरीके से हो सकता है, मतलब हर चीज़ हो सकती है उनकी। अब 10 kg 15 kg के बच्चे को क्या खिला पाएंगे अपन? बहुत से फार्म जैसे रहते कहाँ हैं, उनको क्लाइमेट शूट करेगा? जैसे बहुत से फार्म रहते हैं वहाँ पे, जैसे यहाँ पे जो बकरियाँ 2 बच्चे दे रही है, फिर वहाँ पे ले जाने के बाद 1 बच्चा देती है, तो ये क्या कारण है? और समय भी ज़्यादा लेती है, हीट पे भी नहीं आती है। वो क्लाइमेट का है स्टार्टिंग में, तो अच्छा फर्स्ट बार जाती है तो वो क्लाइमेट का पड़ता है, फिर धीरे धीरे वो बकरी उस वातावरण पे जाती है। इधर से जाने के बाद में कम से कम 6 महीने उसको वातावरण में लग जाते हैं घुल मिलने में, और फिर टाइम पे बकरा ना छोड़ना होता है उसका कारण। एक तो गर्मी का टाइम आता है, उस टाइम पे बकरा छोड़ा जाता है बकरियों पे। और अच्छा एक अपन एनी टाइम बकरा बकरियों के साथ में रखते हैं तो बकरी हिट पे आती है, क्रॉस होती है, फिर 1-2 महीने बाद में फिर वापस घूमती है, हिट पे आती है, तो ये हो जाती है दिक्कत। बकरियों को बकरे से अलग ही रखना पड़ता है। जैसे यहाँ से जानवर ले जाते हैं, उसके बाद उनको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अपने फार्म पे? अपने फार्म से सबसे पहले तो यही ध्यान रखना चाहिए उनको, जहाँ से जानवर लेके जा रहे हैं वहाँ, कि भाई इनको PPR कर रखा है या नहीं कर रखा है, जानवरों में कोई बीमार है या नहीं है, मतलब सारे जानवरों की देख रेख करके फिर लेके जाना चाहिए। और प्लस जो गाड़ी लेके जाते हैं तो कई लोग फार्म वाले ये है कि जैसे कि अभी ये पिकअप खड़ी है अपने पास छोटी वाली, जी ठीक है ना, तो इसमें क्या, वैसे अगर अच्छे तरीके से लेके जाओ तो 40 बकरियाँ आती है, 20 नीचे 20 ऊपर, लेकिन अब फार्म वाले कई है कि बोल देते हैं 60 बकरी आती है इसमें। और जो कस्टमर है वो ये सोचता है कि 40 बकरी का भी वही भाड़ा लगना है, 60 बकरी का भी वही भाड़ा लगना है, तो वो लालच के मारे 40 की जगह 50 बकरी लेता है। और जो देने वाला है फार्म वाला, वो तो अपने लालच के लिए देगा ही उसको, बिल्कुल। तो भाई 50 बकरी लो आप, तो 50 में उसको 50,000 बचेंगे और एक 40 में 40 ही बचेंगे, ये होता है मान के चलो आप। तो फिर वो भर देते, ठूस देते हैं ज़्यादा बकरी, ठूसते हैं। सो गर्मी के कारण अब गाड़ी के अंदर तो जब जानवर मुँह में वैसे ही गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है इनमें, और एक साथ चिपके हुए रहेंगे तो वो गर्मी रहेगी, तो एक दूसरे की बीमारी या हवा से कर कुरा के फिर बीमारी लगती है इनको। बीमारी लगती है तो वहाँ जानवर सेट नहीं हो पाता, और नया फार्मर है तो वो सेट कर ही नहीं पाएगा, कर नहीं पाता है। हमें ही बहुत मुश्किल होता है बीमार जानवर को वापस तैयार करना, तो फिर नया फार्मर कहाँ से सेट कर पाएगा। अच्छा ये चीज़ है, ये भी होता है। अच्छा जैसे आपने बताया, उसके बाद जैसे वो फार्म पे ले जाता है तो उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए जानवरों के साथ? फार्म से पहले जैसे ही गाड़ी से उतरते हैं जानवर तो 1-2 घंटे रेस्ट करवाना चाहिए उनको। अच्छा 1-2 घंटे रेस्ट करवा के फिर गुड़ का पानी गर्म करके नॉर्मल वो पिलाना चाहिए, थोड़ा खाना वाना दे के। और यहाँ जैसे PPR करके गया है जानवर तो फिर उसका कुछ होने वाला ही नहीं है वहाँ। अच्छा कोई दिक्कत नहीं आने वाली? फिर कोई दिक्कत नहीं आने वाला। PPR FMD ये जो टीके यहीं लग गए ना 15 दिन पहले, फिर उसके बाद में जानवर को, हालांकि वो महंगा पड़ेगा उनको, अच्छा लेकिन यही है कि सेफ्टी रहेगी। अब 50 जानवर लेंगे उसमें से 20 मर गए तो वैसे ही नुकसान है, रिया से 50 लोगे तो बहुत ही कम चांसेस है मरने के। वो अभी जानवर है मरने वाले तो मर भी जाता है कोई ऐसे तो। अच्छा जैसे वहाँ पे गुड़ का पानी पिलाना चाहिए, उसके बाद उसको यहाँ का भोजन ले जाना चाहिए साथ में, जैसे हरी पत्ती लेके जाना यहाँ पे चाहिए, है, तो एकदम से नया उसको जैसे खाना नहीं देना यहाँ का चाहिए। भोजन है जो कम से कम ज़्यादा नहीं 1.5 महीने का लेके जाना चाहिए। अच्छा तो 1.5 महीना का लेके जाओगे तो उसमें से 15 दिन तो यही चराना है आपको, यहाँ वाला ही। जी तब तक वहाँ के पानी से सेट हो सकता है, पानी तो आप यहाँ से लेके नहीं जाओगे, पानी वहीं का रहेगा, लेकिन भोजन यहाँ का रहेगा और पानी वहाँ का रहेगा, तो धीरे धीरे वो दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाएगा। अच्छा फिर उसके बाद में जैसे 15 दिन बाद में यहाँ वाला थोड़ा बहुत खिला दो सुबह इनको, अच्छा और फिर उसके बाद में वो धीरे धीरे वो खिलाना स्टार्ट करो, तो 1 महीने में जानवर धीरे धीरे यहाँ से उधर के खाने पे उतर जाएगा, फिर उसके बाद में कोई दिक्कत नहीं आएगी उसको। अच्छा यहाँ से वहाँ तक ले जाने में है ना, नए फार्म पे डालने जब डालते हैं तो जानवर कितने दिन तक सुस्त रहता है? करीबन उतरने के बाद में 10-15 दिन 20 दिन तो सुस्त रहता ही है ना, उसके व्यवहार में चेंज आएगा जी, उसके बाद धीरे धीरे वो रूटीन पे आ जाएगा जी। अच्छा ये क्या है, ये जानकारी बहुत कम लोग देते हैं, इसके लिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, है ना। चलो ये तो आपने बहुत अच्छी जानकारी दी कि नए फार्मर को कम से स्टार्ट करना चाहिए और व्यवस्थित जानवर ले जाना चाहिए, है ना, और सस्ते के चक्कर में कभी नहीं पड़ना चाहिए। तो जैसे कोई नया फार्मर आता है तो उनको मंडी से खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए? फार्मर को खुद को मंडी से नहीं खरीदना चाहिए। अच्छा क्योंकि अगर वो खुद मंडी से खरीदेगा, कभी कई लोग हैं जो कि मंडी से दिला देते हैं डायरेक्ट 200 रुपये पर पीस पे नंग पे, और फार्मर ये सोचता है कि अपने को सस्ता माल मिलेगा मंडी के अंदर, तो वो यहाँ ट्रेडरों से फार्म वालों से कम करके मंडी चला जाता है और वहाँ किसी बंदे को पकड़ लेता है, या कोई भी फार्म वाला, जैसे मैं हूँ मेरे पे ले लो आप,
अब मैं सोच रहा हूँ कि पार्टी अपने हाथ से निकल रही है तो चलो इसको 100 रुपये नंग में या 150 रुपये नंग में मंडी से दिला दे जानवर, ठीक है। तो फिर उसमें मैं क्या कि मंडी जाऊंगा ना तो मैं ये चीज़ नहीं देखूंगा कि इसको अच्छी दूं या नहीं दूं, अच्छा, ठीक है ना। मुझे तो बस जैसे कि 50 जानवर ले रहा है ये फार्म वाला और 200 रुपये पर पीस के अपन को देगा तो 50 जानवरों के 10,000 रुपये होंगे। तो मेरी नज़र सिर्फ उन 10,000 रुपये ऊपर रहेगी। मेरी नज़र ये नहीं रहेगी कि इसको कैसा माल दिलाऊं कैसा नहीं दिलाऊं, ठीक है ना। हर फार्मर की यही रहेगी, 10,000 दिखेंगे कि फटाफट से इसको 50 बकरे दिला फ्री करे और रवाना करे। तो उसमें बीमार सिमार सारे जानवर आते हैं। अगर एक भी जानवर मंडी के में बीमारी आ गई तो फिर वो सबको ले लेते हैं। और एक हम खुद भी जो भी फार्म वाला है, कौन मना करता है कि मंडी से माल नहीं खरीदते? सारे फार्म वाले मंडी से माल लेते हैं, ठीक है ना। ट्रेडर्स वो भी वहीं से खरीदते हैं। टोटल जितने भी है ना राजस्थान में ट्रेडर, वो सब मंडी से माल खरीदते हैं। लेकिन यही है कि कई जने उनमें जानते हैं, कई जने नहीं जानते। जैसे हम माल लेने जाने तो हमें पता है कि कौन सा बकरा कैसा है, कौन सा बकरा कैसा नहीं, कौन सा बनने वाला है, कौन सा आगे जाके ग्रोथ करेगा, कौन से बकरे में बीमारी है, कौन से में नहीं है। ये हर चीज़ के ध्यान रख के लाते हैं। काफ़ी बार हमें भी यहाँ लाने के बाद में बकरे बीमार पड़ जाते हैं, लेकिन वही है कि यहाँ लाने का, यहाँ का जानवर और यहाँ के क्लाइमेट में कोई फ़र्क नहीं रहेगा, तो उसको हम संभाल लेते हैं। फिर यहाँ का जो बीमार बकरा चला गया तो आगे बंदा संभाल नहीं पाता है। ये चीज़ है। तो ये भी एक जानकारी लेना था, क्योंकि बहुत से लोगों का ऐसे भी सवाल थे मेरे से। तो जो भी कस्टमर, जैसे हमारे जो चैनल के सब्सक्राइबर है, उनके जो कमेंट है वही सारी जानकारी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो महीन भाई काफ़ी अच्छी जानकारी लगी और बहुत अच्छी जानकारी दी भी आपने, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जी, थैंक यू।